हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, नमस्कार। A to Z फैक्ट्स आपका स्वागत है। तो हमारा ये चैनल में आपको हर तरह के फैक्ट्स दिखाए जाएंगे। जैसा कि आपको, क्या आप जानते हैं कभी किसी को हिचकियाँ कितना तक आते हैं और कब तक रहते हैं? जैसा ज़्यादातर लोग को थोड़ा देर आता है और 10 मिनट या किसी को 1 दिन या 24 घंटे या 28 घंटे। लेकिन एक ऐसा आदमी है जिसको ज़िंदगी भर, मतलब जब से पैदा हुए तब से और मरते दम तक हिचकियाँ हैं। तो यही है चार्ल्स ऑसबॉर्न। यस फ्रेंड्स, ये चार्ल्स ऑसबॉर्न है। ये अमेरिका से हैं, यूनाइटेड स्टेट्स, आंतोन में पैदा हुए हैं और इनका जन्म हुआ 1854 में और इनका देहांत हो गया 1991 में। तो ये स्पेशल आदमी है जो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में इनका नाम लिया गया है। तो ऐसे ही और भी अच्छे टॉपिक्स आपको लेके आएंगे। तो इसके लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।